हमारे बहुत सारे काश्तकार ये पूछते हैं कि क्योंकि जो ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम है इसके लिए किसान कार्ड यानी पंजाब किसान कार्ड का होना शर्त नहीं है, तो क्या फिर जो मज़ारा काश्तकार है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं आपको बताता चलूं कि जो जो शराइत ग्रीन कार्ड के लिए या यूं समझ लें कि पंजाब किसान कार्ड के लिए थी वही ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम में अप्लाई होती हैं। यानी जिनकी मलकियती रकबा 1 एकड़ से लेकर 50 एकड़ तक है सिर्फ वही दरखास्त देने के अहल होंगे। मज़ारे ठेकादारान दरखास्त देने के अहल नहीं है। आपका रकबा 1 एकड़ से कम है या 50 एकड़ से ज्यादा है तो आप यहां पर भी रिजेक्ट हो जाएंगे। हाँ, ये जरूर है कि जिन दोस्तों ने किसान कार्ड के लिए अप्लाई नहीं किया तो ये कोई शर्त नहीं है, वो ग्रीन ट्रैक्टर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन मेरे ख्याल में बेहतर यही है कि पहले आपको किसान कार्ड के लिए भी अप्लाई करना चाहिए, खासकर जिनका रकबा 12.5 एकड़ तक है, क्योंकि अगर आप उस पर अहल होते हैं तो फिर इंशाल्लाह आप इस ट्रैक्टर के लिए भी अहल है। जिनका किसान कार्ड नहीं बना उनका ट्रैक्टर पर भी अप्लाई नहीं होगा, क्योंकि ऑलमोस्ट वही एतराज लगेगा जो किसान कार्ड पर लगा है। इसके अलावा एक और अहम बात कि क्या जो 1 एकड़ से 12 या 12.5 एकड़ वाले काश्तकार है वो सिर्फ छोटा ट्रैक्टर ले सकते हैं और जो बड़े ट्रैक्टर है वो इससे ज्यादा रकबा जरूरी है। तो जब आप पोर्टल पर दरखास्त देने जाते हैं तो आपको इस तरह का कोई ऑप्शन नहीं आता। 1 एकड़ से 50 एकड़ जितनी भी आपकी जमीन है आपके पास तमाम ऑप्शन खुलते हैं, जितने भी ट्रैक्टर्स हैं और उनकी तमाम रेंज। फर्क सिर्फ ये है कि अगर ट्रैक्टर की कीमत 23 लाख होगी तो आपको 10 लाख मिलेगा, ट्रैक्टर की कीमत 50 लाख हो तब भी आपको गवर्नमेंट की तरफ से सब्सिडी 10 लाख ही मिलेगी। जो बकिया रकम है वो आपने खुद ही पे करनी है। तो आपने अपनी इस्तात को मद्देनजर रखकर ट्रैक्टर के लिए अप्लाई करना है, क्योंकि जो आप बयान हल्फी जमा करवा रहे हैं ऑनलाइन उस पर यह भी लिखा हुआ है कि जो ट्रैक्टर आपने सेलेक्ट किया है उसका मॉडल एंड मेक वो तब्दील नहीं होगा। मसलन आपने जो है वो मॉडल सिलेक्ट कर लिया 385 और आपके पास पैसे जो है वो 260 के भी पूरे ना हो और आप चाहें कि जी मैं अब तब्दील करना चाहता हूं, तो आप ऐसा नहीं कर सकेंगे। इसीलिए आपने ट्रैक्टर सिलेक्ट करते हुए इर्द गिर्द डीलर हजरात से मुख्तलिफ कीमतों का तयन कर लेना है कि आपके पास कितनी रेंज है, आप कितने पैसे पे कर सकते हैं और कौन सा ट्रैक्टर खरीदने के अहल है। तो उसी हिसाब से उसी ट्रैक्टर पर ही आपने क्लिक करना है, ताकि अगर आपका नाम कामयाब काश्तकारों में आए तो बाद में आपको पछताना ना पड़े। अगर आपके पास पेमेंट नहीं होगी तो फिर आपसे अगले काश्तकार को मौका दिया जाएगा, आप वो ट्रैक्टर लेने के अहल नहीं होंगे। हमारे दोस्त कहते हैं कि जी एरर आ रहा है या लॉग इन नहीं होता। जी असल में इंटरनेट की वजह से है। जब अच्छा इंटरनेट चल रहा हो तो उस वक्त अगर आप अप्लाई करेंगे तो अप्लाई हो जाता है, कोई इशू नहीं आता। कोशिश करें सुबह नमाज पढ़ने के बाद, उस वक्त बहुत कम लोग ही यूज कर रहे होते हैं, आप उस वक्त ट्राई करें या फिर लेट नाइट ट्राई करें, क्योंकि शुरू में जो भी स्कीम आती है तो हमारी कौम ही ऐसी है कि हम धड़ाधड़ उस पर अप्लाई करते हैं, तो इसीलिए रश ज्यादा है। तो नेट की कंडीशन आपके सामने है पिछले 2-3 महीनों से कि जिस तरह से चल रहा है, तो उस वजह से ये इस तरह के जो एरर है वो आपको फेस करने पड़ सकते हैं। अगर आपका अच्छा इंटरनेट स्पीड है तो वहां पर ये इशू आपको फेस नहीं करने पड़ेंगे। दूसरी इसमें अहम बात कि बहुत सारे दोस्त ये सोच रहे हैं कि हमारी 2 एकड़ जमीन है, हमारा जब ट्रैक्टर निकलेगा तो हम किसी से पैसे पकड़ के ट्रैक्टर ले लेंगे। हमारे दोस्त ने कहा हुआ है ट्रैक्टर लेके हमें दे देना, तो क्या जब ट्रैक्टर उन्हें मिल जाएगा तो वो अपने दोस्त को दे सकते हैं? तो जो आपने बयान हल्फी दिया है, मैंने पहले भी वीडियो में आपको बताया है, उस पर लिखा हुआ है ट्रैक्टर आपकी मलकियत में रहेगा, ना आप उसे सेल कर सकते हैं ना आप उसे ट्रांसफर कर सकते हैं। तो इसीलिए आपने इस बात को मद्देनजर रखकर ही ये काम करना है।